आखिर मूवीज में साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं, यह जानकर आपका रिएक्शन भी कुछ ऐसे होने वाला है। नंबर 3, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मूवीज में जो हॉर्स के दौड़ने की आवाज होती है वो असल में उसकी असली आवाज होती ही नहीं, वो तो बस कोकोनट को कुछ इस तरह से पटकने की आवाज होती है। नंबर 2, दोस्तों शोले मूवी का ये वाला टांगे वाला सीन देखो जरा। दोस्तों शोले मूवी के इस वाले टांगे वाले सीन की आवाज को कुछ ऐसे बनाया गया था। नंबर 1, मूवीज में आपको डायनासोर से कम उसकी आवाज से ज्यादा डर लगता होगा। वेल ऐसा इसलिए क्योंकि साउंड आर्टिस्ट इस आवाज को बनाने के लिए हाउलर मंकी की आवाज, लॉयन के दहाड़ने की आवाज और लेपर्ड की आवाज और कई जानवरों की आवाज को इकट्ठा करके उन्हें मर्ज कर लिया जाता है और एडिटिंग के टाइम पे इसे काफी डरावना बना दिया जाता है।